हाय गाइस, व्हाट्स अप। अभी जो मौसम हो रहा है बहुत मतलब बारिश, कभी गर्मी, कभी बहुत ग्लूमी सा वेदर है। तो आजकल सबको सूखी खांसी बहुत हो रही है। तो सूखी खांसी के लिए एक रामबाण उपाय बताने जा रही हूँ मैं। उसमें करना क्या है, आपको 1 चम्मच शहद लोगे, उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक होता है ना, वो मिला लो और उसको अच्छे से मिक्स कर लो। और दिन में 3 बार उसको हल्का सा आप चाट सकते हो या चम्मच से इतना इतना खा सकते हो। ऊपर से गर्म पानी पी लो। विदिन 2 डेज आपकी सूखी खांसी में आराम मिल जाएगा फॉर श्योर। एक बार ट्राई ज़रूर करना।